हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइज, आप सभी लोगों के फ़ोन में यूट्यूब ज़रूर होगा और आप लोग यूट्यूब पर वीडियो ज़रूर देखते होइएगा। लेकिन गाइज, आप में से काफ़ी सारे लोगों का ये प्रॉब्लम रहता है कि यूट्यूब पर वीडियो देखते हैं तो सिर्फ वीडियो ही चलता है, उसका साउंड नहीं सुनाई देता है। मतलब अगर कोई वीडियो चल रहा है तो सिर्फ वीडियो चलता है, लेकिन उसमें जो साउंड रहता है वो आपको सुनाई नहीं देता है। मतलब यूट्यूब वीडियो पर से साउंड नहीं आ रहा है। इसी तरह कोई फ़ोन करता है तब पर भी साउंड नहीं आता है, या कोई मैसेज आता है तब पर भी साउंड नहीं आता है। तो गाइज, अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम है तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोग इस प्रॉब्लम से कैसे छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए गाइज, बताते हैं आप लोगों को इस प्रॉब्लम से कैसे छुटकारा पा सकते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो गाइज, सबसे पहले आपको चेक कर लेना है। देखिए ऊपर में यहाँ पे एक ऑप्शन रहता है DND करके। अगर आपके फ़ोन में ये गलती से अगर ऑन हो गया है तो आपको किसी चीज़ का साउंड सुनाई नहीं देगा, चाहे वो यूट्यूब का हो या कोई फ़ोन करे या कोई मैसेज आए। अगर आपके फ़ोन में ये ऑन है तो आप सिंपली आप इसको ऑफ कर दीजिएगा। ऊपर में आपको मिल जाएगा चांद जैसा इसका सिंबल रहता है। या अगर आपका फ़ोन साइलेंट है तो इसको भी ऑन कर लीजिएगा। पहला चीज़ ये आप अपने फ़ोन में देख लीजिएगा। उसके बाद आपको अपना फ़ोन का मेन सेटिंग ऑन करना है। इसमें आप अपने फ़ोन में साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे चल जाइएगा। इसमें जाने के बाद आप यहाँ पे देख लीजिएगा कि आपके फ़ोन में ये अगर बंद रहेगा तो ये तीनों को आप फुल कर दीजिएगा। अलार्म वाला हो या म्यूजिक, गेम्स, मीडिया वाला हो, ये सब को आप अपने फ़ोन में ऑन कर लीजिएगा। अगर बाय द चांस अगर आपके फ़ोन में ये बंद हो गया हो या किसी कारण से आपके फ़ोन में ये बंद हो गया हो तो आप ये तीनों को ऑन कर दीजिएगा यहाँ से। उसके बाद बैक चलाइएगा। तो इसके बाद अगर आपके फ़ोन में अगर कोई फ़ोन कर रहा है तब साउंड नहीं आ रहा है, तब आपके फ़ोन में ये ठीक हो जाएगा। और हो सकता है यूट्यूब वीडियो का साउंड भी ठीक हो जाए, या मैसेज करेगा कोई तब पर भी ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर इससे भी ठीक नहीं हो रहा है तो आपको करना क्या है, आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ये गाइस, अगर आपका यूट्यूब वीडियो पर साउंड नहीं आ रहा है तो वो प्रॉब्लम आप यहाँ से आपका ठीक हो जाएगा। इसमें आप क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद इसमें आप यूट्यूब को लॉगिन कर लीजिएगा। यूट्यूब को लॉगिन करने के बाद गाइस, मैं वीडियो चला के नहीं बता सकता हूँ, कॉपीराइट इशू आ जाएगा। सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ आप देखिए थ्री डॉट होगा या रेड कलर का एरो बना होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप नीचे आइएगा तो आपको यहाँ पे सेटिंग वाला ऑप्शन पे चल जाना है। इस पे जाने के बाद आप सिंपली स्क्रॉल कीजिएगा नीचे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे साइट सेटिंग। आपको सिंपली इसको ऑन कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको इसमें खोज लेना है साउंड वाला ऑप्शन। इसके देखिए आप नीचे लिखा हुआ है साउंड, आप इस पर क्लिक कीजिएगा। और बाय द डिफ़ॉल्ट अगर आपके फ़ोन में ये बंद है तो अब आपका यूट्यूब से साउंड नहीं आएगा। तो आपको करना क्या है, सिंपली आपको इसको ऑन कर देना है। बाय द चांस देखिए किसी कारण से आपके फ़ोन में ये बंद हो सकता है। अगर आपके फ़ोन में ये बंद है तो आपके फ़ोन में यूट्यूब वीडियो पर साउंड नहीं आएगा। तो आप सिंपली इसको ऑन कर दीजिएगा। उसके बाद आपके फ़ोन में यूट्यूब वीडियो पर साउंड आने लगेगा। तो गाइस, ये था 3-4 सेटिंग जो मैं आपको बताया हूँ। अगर आप ये सारा सेटिंग अपने फ़ोन में कर लेते हैं तो आपका फ़ोन का साउंड का प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा। चाहे वो यूट्यूब का साउंड हो या कोई फ़ोन करे या कुछ भी साउंड हो प्रॉब्लम हो, वो आपके फ़ोन में ठीक हो जाएगा। तो चलिए गाइस, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।